इन उपायों से मिनटों में छूमंतर हो जाएगी सर्दी खांसी। सर्दी खांसी और गले में खराश होने पर दवाई नहीं खानी चाहिए। इसकी बजाय आप कुछ घरेलू उपाय कर सकते हैं। आप अदरक की चाय पी सकते हैं। गले में खराश होने पर गर्म पानी में नमक डालकर गरारे कर सकते हैं। जुकाम से छुटकारा पाने के लिए स्टीम ले सकते हैं। ठंडी चीजों का इस्तेमाल करने की बजाय आप गर्म चीजों का सेवन करें, तब ज्यादा राहत मिलेगी। अगर सर्दी खांसी के साथ बुखार भी आ गया है तो उस कंडीशन में आप पैरासीटामोल ले लें। 2-3 दिन तक भी बुखार ठीक ना हो तो फिर डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करें। अगर आपको सांस से संबंधित भी कोई परेशानी हो रही है तब भी आप डॉक्टर से संपर्क करें। इसमें लापरवाही बिल्कुल ना करें।